सत श्री अकाल दोस्तों, स्वागत करते हैं तुहाडा जॉब्स एंड करियर के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। हाज़र हाँ असीं तुहाडे लई सरकारी नौकरियों के संबंध में एक बहुत ही वड्डा अपडेट लैके। अपडेट ते जाण तो पहलां जेकर तुसीं साडे चैनल ते पहली बार आ रहे हो तो साडा चैनल सबसक्राइब जरूर करियो ते बैल आइकन नूं दबा के आल नोटिफिकेशनस ते जरूर क्लिक करियो तां जो तुहानूं भविख दे विच हर सरकारी नौकरी का अपडेट उहदा नोटिफिकेशन तुहाडे फोन ते तुहानूं मिल सके ते टाइम रहिंदे तुसीं सरकारी पोस्टां लई अपलाई कर सको। सो अज के अपडेट की गल करते हैं जी। अधीन सेवावां चोण बोर्ड द्वारा अज का जो नोटिफिकेशन है दिता गया है, इन्हां द्वारा जो बहुत ही वड्डा अपडेट है। इश्तिहार नंबर 17/2021 क्लर्क दियां जो वैकेंसीज हैं 18/2021 क्लर्क IT, 19/2021 क्लर्क लेखा इश्तिहार मिति 2/12/2015 अधीन प्रकाशित किया गया सी। इन्हां द्वारा इन्हां पोस्टां के लिए रिटन एग्जाम है जो लै लिता गया। इन्हां द्वारा इन्हां वैकेंसीज के लिए जो कि लगभग 3000 के करीब जो वैकेंसीज हैं उन्हों का रिटन एग्जाम पिछे जे लिया गया। सो इन्हां द्वारा वो जो टाइपिंग टैसट है मिति 22 जुलाई 2022 तो शुरू होने जा रहा है। सो कैंडीडेट्स काफ़ी ने की ये मैरिट लिस्ट है किहड़े नंबरों तक ये कैंडीडेट्स नूं बुलाउणगे। सो वो इन्हां द्वारा शेड्यूल है जो बाद चो जारी किया जाएगा। सो संबंधित कैंडीडेट इन्हां नोटिफिकेशनस के नाल संबंधित इन्हां पोस्टां के नाल संबंधित कैंडीडेट्स टाइपिंग टैसट की तैयारी है जो जोरों शोरों नाल शुरू कर सकते हो। 22 जुलाई 2022 तो टाइपिंग टैसट है जो तुहाडा लिया जाएगा। इस संबंध में जो डिटेल्ड सूचना है भाव जो शेड्यूल होएगा वक्-वक् कैंडीडेट्स के लिए वक्-वक् तरीकां होणगीਆਂ शेड्यूल होएगा टाइपिंग टैसट के लिए वो इन्हां दी ऑफिशियल वैबसाइट पर अपलोड कर दिता जाएगा जल्दी। सो जिमें ही इन्हां द्वारा वो अपडेट वो शेड्यूल है जो इन्हां दी वैबसाइट पर जारी हुंदा तां तुहाडे लिए असीं एक वीडियो बना के लेके आवांगे डिटेल दे नाल। सो तद तक लई तुसीं साडे चैनल नाल जुड़े रहो तो इन्हां दी ऑफिशियल वैबसाइट जरूर विजिट करते रहो तां जो तुहाडे तो ये जो टैसट है किसी भी हालत दे विच मिस ना होवे ते तुसीं उहदी तैयारी है जो हुणे तो शुरू कर सकते हो तो इन्हां पोस्टां लई सिलैक्ट हो सकते हो। सो इन्हां पोस्टां के संबंध में जेकर तुहानूं किस तरह का कोई क्वेरी या कोई किस तरह का प्रश्न होवे तां सानूं कमेंट बॉक्स दे विच कमेंट करके पुछ सकते हो तो वीडियो नूं अपने दोस्तां मित्रां नाल जरूर साझा करो तां जो ये अपडेट है जो हर वीर नूं जो ये पोस्टां दे नाल संबंधित है उन्होंने पता लग सके तो वो टाइपिंग टैसट दे के इन्हां पोस्टां लई सिलैक्ट हो सके। धन्नवाद जी सारे वीरां दा।